दोस्तों ये है शाइन SP BS4 का सेल्फ मोटर। तो इसको खोलते हैं और देखते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है। सेल्फ मोटर का पीछे का जो बाटी होता है वो बहुत ज़्यादा खराब होता है शाइन SP ग्लैमर गाड़ी में। तो ये पुराना है, ये नया है। तो नया भैरक का आता है सिर्फ 350 में। तो इसका प्रॉब्लम होता है इसमें जो दो स्क्रू रहता है उसमें एक बहुत ज़्यादा टूट जाता है और उसके बाद ये काम नहीं करता। ये शॉर्ट होके थोड़ा सा गल गया है, तो इसको हम चेंज करेंगे। तो अगर आप नया मोटर लेंगे तो इसका प्राइस पड़ेगा 2500 के आसपास। तो चलिए इसको फिटिंग करते हैं। पुराना जो बाटी है उसमें कार्बन देख सकते हैं एकदम सही है, दोनों कार्बन ही सही है एकदम, ये कार्बन खराब नहीं हुआ। ये नया बाटी है तो चलिए इसको फिटिंग करते हैं। इसके साथ दोनों नया स्प्रिंग भी दिया हुआ है।